दोस्तों अभी रुके थे यहाँ पे पंजाबी तड़का फूड पॉइंट पे, लाइम सोडा फ्रेश लाइम पिया। अभी चल रहे हैं हम यहाँ से आगे। मज़ा आ रहा है दोस्तों सच्ची में यार। पंडो की तरफ को भाई नाप रहे हैं अपनी बाइक को। इनको लग रहा है मेरी बाइक थोड़ी सी आगे से उठी हुई है, और मेरे को लग रहा है कोई फ़र्क नहीं है। वो हम सामने से नहीं देख रहे थे तब ऐसा लग रहा है। हाँ है, थोड़ा फ़र्क है। आप वीडियो में देख के बताना आपको लग रहा है कुछ फ़र्क है फ्रंट से। सस्पेंशन ट्रैवल आपको ज़्यादा लग रहा है या कम? चलो देखते हैं। तो निकल रहे हैं आगे पंडो की तरफ। मज़ा आ रहा है दोस्तों सच्ची में यार। बहुत दिनों बाद संडे राइड करने का मौका मिला, लेकिन रियली वी आर एंजॉयिंग इट। यार वोल्वो वाले कब से कावासाकी बन गए। देखो कावासाकी का पेटेंटेड लाइम ग्रीन कलर। बढ़िया चलाते हैं यार आशीष भाई भी बाइक। और मोस्ट इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये चंडीगढ़ से आ रहे हैं आज, और उसके बाद इन्होंने हामी वर्दी पे हाँ कहीं चलते हैं राइड पे। तो सस्पेंशन जो अपने हैं वो सॉफ्ट कराए हुए हैं, तो उससे थोड़ा सा आगे से हैंडल बार थोड़े ऊपर हुए हैं। मतलब जो ट्रैवल है सस्पेंशन का मेरे में ज़्यादा है, उनमें कम है। मेरी बाइक आगे से ऊंची है थोड़ी सी, तो थोड़ा सा तो फ़र्क पड़ता ही है अपराइट पोजीशन पे। तो उनको भी थोड़ा सा इसमें सेटअप करना पड़ेगा, तभी टूरिंग हो पाएगी, अदरवाइज़ थोड़ा मुश्किल ही होता है। तो पंडो पहुंच गए हैं हम। मनाली यहाँ से है कुछ ही किलोमीटर। कुछ ही का मतलब ये नहीं कि हम 5 मिनट में पहुँच जाएंगे, टाइम तो यहाँ से लगता है, लेकिन आगे रोड अच्छा है। लेकिन मनाली आज हम नहीं जा रहे क्योंकि काफ़ी भीड़ भड़ाका है मनाली वाले रोड पे। तो बेटर है हम कहीं दूसरी जगह जाके आएंगे।
ओ भाई, कितना प्यारा यहाँ पे मौसम है यार। इतनी गर्मी नहीं है जितनी परे मंडी में है, थोड़ा फर्क है यहाँ पे। तो दोस्तों कैसे मज़ा आ रहा है ना आपको भी। तो यहाँ से कुल्लू बस कुछ ही दूर है, मतलब 20-25 मिनट लगते हैं यहाँ से हार्डली कुल्लू पहुँचने में। तो कुल्लू हमने नहीं जाना है, हमने राइट साइड में हो जाना है आज। ऑलमोस्ट पहुंचने वाले हैं। ये रहा कुल्लू का बाईपास रोड। पीछे देख रहे हैं आप बड़े बड़े प्यारे प्यारे ऊंचे ऊंचे पहाड़, मज़ा आ रहा है। और साथ में है अनदर 6 आवर। आशीष भाई, दोस्तों अभी मणिकरण के रास्ते पे हैं हम। रास्ता ये कंजेस्टेड है, लेकिन देख रहे हैं आप यहाँ पे रश भी काफ़ी है लोगों का, क्योंकि संडे है आज। दोस्तों कसोल नहीं पहुंच पाएंगे हम, क्योंकि रास्ता है बहुत ख़राब, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है रोड पे। वापस ही निकलना पड़ेगा यहाँ से हमें। क्या लोग हैं यार, लटके पड़े हैं खिड़कियों से। भाई कहाँ का कल्चर है ये। दोस्तों जा रहे हैं वापस, पहुंचने वाले अभी हम ओट। चलो राइड तो ठीक है, अच्छी रही, काफ़ी डिस्टेंस हमने कवर किया।
बट वो ये है, कोई डेस्टिनेशन पे हम नहीं जा पाए आज। चलो कोई नहीं, नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ कहीं अच्छी सी डेस्टिनेशन पे जाएंगे। और इस बार के लिए जो अपना वीडियो मैं उसको करूँगा यहीं ख़त्म। आगे आशीष भाई ने भी घर को निकलना है और मैंने तो घर ही जाना है, और कहाँ जाना। तो मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में। बने रहिए मेरे साथ डॉग राइडर वीजे पे। अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों से भी शेयर कर लेना।